कि बात हिंदी की है, बात कविता की है, बात हिंदी दिवस का है, तो सुनेगा। मैथिली शरण गुप्त की पंक्तियां हैं, केवल मनोरंजन न कवि का कर्म होना चाहिए, उसमें उचित उपदेश का भी मर्म होना चाहिए। इसी से प्रेरित होकर के मेरी लेखनी स्वतः चलने लगती है कि अब भी दरबारों में कविता मनोरंजन का साधन है। अब भी दरबारों में कविता मनोरंजन का साधन है, पर प्रसाद के कलित हृदय में सीमाओं का बंधन है। बंधन में है अब भी कविता सरकारी अधिकारी की, बंद पड़ी है अब भी कविता मुट्ठी में व्यापारी की। कहीं प्रेमी के प्रणय निवेदन में कविता का क्रंदन है, कहीं प्रेमी के प्रणय निवेदन में कविता का क्रंदन है। मृदु शब्दों के सुंदर वन में मर्यादाओं का मर्दन है, मृदु शब्दों के सुंदर वन। मैं कविता को इस बंधन से मुक्त कराने आया हूँ, मैं कविता को इस बंधन से मुक्त कराने आया हूँ। भारत माँ का बेटा हूँ, मैं शौर्य सुनाने आया हूँ, भारत माँ का बेटा हूँ, मैं शौर्य सुनाने आया हूँ। श्याम नारायण ने राणा की ऐसी अद्भुत तस्वीर गढ़ी, झांसी वाली रानी कविता हमने भी बचपन में पढ़ी। दिनकर का रस सुनकर के स्वतः शौर्य आ जाता है। श्याम नारायण ने राणा की ऐसी अद्भुत तस्वीर गढ़ी, श्याम नारायण ने राणा की ऐसी अद्भुत तस्वीर गढ़ी, झांसी वाली रानी कविता हमने भी बचपन में पढ़ी। दिनकर का रस सुनकर के स्वतः शौर्य आ जाता है। हरि ने भीषण हुंकार किया तो दुर्योधन घबरा जाता है। और पुष्प ने अभिलाषा की, माखनलाल चतुर्वेदी, पुष्प ने अभिलाषा की तो ऐसी अभिलाषा कौन करे, पुष्प ने अभिलाषा की तो ऐसी अभिलाषा कौन करे। मातृभूमि पर मरने वाले वीरों का तर्पण कौन करे। और झुमका ठुमका केसु के वरण से कवियों उठाओ, झुमका ठुमका केसु के वरण से कवियों उठाओ। केशव के चक्र सुदर्शन पर कविता को बैठाओ। जब गलियों चौबारों से कोई कबीर उठाएगा, तुलसी सा मानस में जब कोई कविता को अपनाएगा, शहर शहर और गांव गांव में राम को पूजा जाएगा। कविता अपनी सार्थकता पर तब जाकर मुस्काएगी, हिंदी अपनी सार्थकता पर तब जाकर मुस्काएगी, कविता अपनी सार्थकता पर तब जाकर मुस्काएगी जब हिंदी की बेटी कोई कविता को अपनाएगी, जब हिंदी की बेटी कोई कविता को अपनाएगी। तो इस बंगाल की माटी का जब जब गीत लिखा मैंने, परमहंस के तपोभूमि का तब तब प्रीत लिखा मैंने। हर एक पन्ना फौलादी है, हर एक राज अनोखा है, बंकिम चंद्र के वंदे मातरम का तब रीत लिखा मैंने। और सुनिएगा, राम जी के मर्यादा का महान गुण गाथा, सीता जी के तप का ये हाल ही प्राण है। शिवाजी का ढाल हो या राणा का कमाल हो, चेतक का कहूँ क्या चाल ही प्रणम है। शिवाजी का ढाल हो या राणा का कमाल हो, चेतक का कहूँ क्या चाल ही प्रणम है। अरविंद घोष हो या खुदीराम बोस हो, नेताजी सुभाष का सवाल ही प्रणम है। और यदि कोई सिंह है तो सिंह है भगत सिंह, यदि कोई सिंह है तो सिंह है भगत सिंह। राजगुरु सुखदेव लाल ही प्रणम्य है, राजगुरु सुखदेव लाल ही प्रणम्य है। हम उस भारत भूमि पर हैं जिस भारत भूमि को स्वर्ग के नाम से संबोधित किया जाता है। इसे स्वर्ग से भी महान कहा जाता है, स्वर्गादपि गरीयसी। और ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि धरा चीर कर सोना निकले संत फकीर जहां, भारत मां पर प्राण लुटाने खुशी से निकले वीर जहां। और महाकाल के जटाजूट में महाहिमालय मतवाला है, डम डम डमरू के धुन में तांडव की जलती ज्वाला है। नमामि दुर्गा नमामि काली नमामि गंगे नारा है, गाय जहां पर माता हो वह पावन देश हमारा है। जहां सिंहराज से खेले बच्चे धनुष बाण खिलौना है, चांद सितारों की चाहत है कण जिसका सोना है। धीर वीर गंभीर राम के पौरुष की स्वर्णिम गाथा है, मातु पिता गुरु के चरणों में नतमस्तक यह माथा है। सीता राम की भूमि है यह भूमि नानक श्याम की है, बलिदानों की गाथा है यह वीर शिवा संग्राम की है। और सोचा होता यदि दधीच ने अस्त्रदान से पहले, कैसे देवलोक की रक्षा होती असुरराज से पहले। तो जन्म मिला जो भारत में, तो यह सौभाग्य हमारा है, स्वर्ग से सुंदर ज्ञान समुंदर ऐसा देश हमारा है। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। भारत माता की जय, वंदे मातरम। 18 बोलियां बहने जिसकी है वो हिंदी है, हमारी सभ्यता और संस्कृति का सार हिंदी है। 18 बोलियां बहने जिसकी है वो हिंदी है,
हमारी सभ्यता और संस्कृति का सार हिंदी है। हमारे ग्रंथों का भावार्थ हिंदी ही है समझाती। हमारी संस्कृति का ज्ञान माँ हिंदी है करवाती। हमारी संस्कृति का ज्ञान माँ हिंदी है करवाती। संस्कृत पाली प्राकृत अपभ्रंश अवहट्ट और हिंदी, इनके योग से निर्मित हमारी भाषा माँ हिंदी। हमारा मान और सम्मान स्वाभिमान है हिंदी। हमारे आर्यवर्त भारत की है पहचान माँ हिंदी। हमारे आर्यवर्त भारत की है पहचान माँ हिंदी। हिंदी कबीर दादू तुलसी मीराबाई का संगम। हिंदी कबीर दादू तुलसी मीराबाई का संगम। हिंदी सूर और रैदास नानक देव का संगम। हिंदी प्रेमचंद महादेवी और प्रसाद का संगम। हिंदी जायसी दिनकर निराला पंत का संगम। हिंदी जायसी दिनकर निराला पंत का संगम। किंतु आज के परिवेश में जो हिंदी का है स्थान, समझते हम सभी अंग्रेजी भाषा को ही अपनी शान। किंतु आज के परिवेश में जो हिंदी का है स्थान, समझते हम सभी अंग्रेजी भाषा को ही अपनी शान। अंग्रेजी भले ही सारे विश्व में कही जाए, अंग्रेजी भले ही सारे विश्व में कही जाए, पर हिंदी तो सारे विश्व में विशिष्ट कहलाए। पर हिंदी तो सारे विश्व में विशिष्ट कहलाए। मेरी वर्तनी हिंदी, मेरी व्याकरण हिंदी। मेरी वर्तनी हिंदी, मेरी व्याकरण हिंदी। मेरी चेतना हिंदी, मेरा आचरण हिंदी। मेरी अस्मिता हिंदी है, मेरी वेदना हिंदी। मेरा मान है हिंदी, मेरा गान है हिंदी। मेरा मान है हिंदी, मेरा गान है हिंदी। मैं बेटी माँ हिंदी की और मेरा ये सपना है। मैं बेटी माँ हिंदी की और मेरा ये सपना है। जब तक चांद और सूरज इसे जीवंत रखना है। आओ प्रण करें मिलकर के हो हर काम हिंदी में। आओ प्रण करें मिलकर के हो हर काम हिंदी में। जो हर व्यक्ति की पहचान हस्ताक्षर हो हिंदी में। जो हर व्यक्ति की पहचान हस्ताक्षर हो हिंदी में। हस्ताक्षर हो हिंदी में। धन्यवाद। कि न जाने इस दिल को किसकी तलाश है, कि न जाने इस दिल को किसकी तलाश है। सब कुछ है पास मगर जाने किसकी आस है। कि न जाने इस दिल को किसकी तलाश है, सब कुछ है पास मगर जाने किसकी आस है। खुशियां हंसाती तो है, खुशियां हंसाती तो है, पर लगता है कि सूखी सूखी सी है। ये लब हमारे मुस्कुराते तो है, पर लगता है कि मुस्काने झूठी झूठी और कुछ रूठी रूठी सी है। हर दिन होती ढेर सारी बातों में, हर दिन होती ढेर सारी बातों में, जाने क्यों गुम असली मिठास है। न जाने अब इस दिल को किसकी तलाश है, सब कुछ है पास मगर जाने किसकी आस है। अपने हैं हर पल हमारे पास, अपने हैं हर पल हमारे पास, पर जाने क्यों उनका प्यार पराया सा है। कि शायद इसीलिए कि दौड़ती भागती सी इस जिंदगी में, कि शायद इसीलिए कि दौड़ती भागती सी जिंदगी में दोस्तों का साथ बिसराया सा है। यहाँ तो कोई कोई नहीं,
हर कोई तोड़ता किसी का विश्वास है। न जाने इस दिल को अब किसकी तलाश है। सब कुछ है पास मगर जाने किसकी आस है। और अगली कुछ पंक्तियों पर गौर कीजिएगा कि बैंक बैलेंस, कार, मोबाइल, सोशल मीडिया सब कुछ है हमारे पास। बैंक बैलेंस, कार, मोबाइल, सोशल मीडिया सब कुछ है हमारे पास, फिर भी सुकून और हमारे बीच कोई गहरी सी खाई है। सब है पास मगर फिर भी जाने क्यों सोशल मीडिया के दौर में बस तन्हाई है। खुशियां पास होकर भी दूर उन खुशियों का एहसास है। न जाने इस दिल को अब किसकी तलाश है। सब कुछ है पास मगर जाने किसकी आस है। और सच कहें दोस्तों तो सघन अंधेरी रातों को सवेरों की, पंछियों को दिन ढलने पर अपने बसेरों की, कहीं कड़ी तीखी धूप को ठंडी सी छांव की, तो कहीं छांव को सुनहरी सी धूप की, कहीं जमीन को बादल के बरस जाने की, और कहीं बेहिसाब बरसातों के थम जाने की हर किसी को आस है। न जाने इस दिल को अब किसकी तलाश है। सब कुछ है पास मगर जाने किसकी आस है। उम्मीद है कि आप सभी की आस, आप सभी की उम्मीदें आपके मुकाम तक पहुंचे, सफलता के आसमान तक पहुंचे। इसी के साथ धन्यवाद। मैं चित्र बना रही हूँ। घर के आंगन में बैठ इस दुनिया में किसी और दुनिया का चित्र बना रही हूँ। सुबह से दोपहर, शाम, रात होने को है शायद। एकाएक एक चीख सुनाई पड़ती है, मेरा हाथ पकड़कर रोक देती है। कोई अकेला बेबस शायद बड़ी विपदा में है, लेकिन मैं भी तो बेबस हूँ, मैं भी तो अकेली हूँ। मेरे रंग कोई तलवार तो नहीं जो किसी की रक्षा या संहार कर दे। तो मैं हाथ झटक देती हूँ और चित्र बनाती रहती हूँ। अगली रात फिर वही चीख, फिर हाथ रुका, लेकिन मैं तो आज भी बेबस हूँ। मेरे रंग अभी भी तलवार या हथियार नहीं, तो मैं चित्र बनाती रहती हूँ। ये चित्र बड़ा खुशहाल है, इसमें होकर मैं भूल जाती हूँ जो सच है। झूठ बड़ा सुंदर होता है, पर एक रात आखिर सच मुझे अपनी ओर खींच ही लेता है। दरवाजे पर जोर की दस्तक, मानो ये अभी तोड़ दिया जाएगा। ये आवाज़ सुनकर कोई जगह ना होगा। मैंने एक जोर की पुकार दी, सारा गांव क्या आधा भी आ जाए तो मैं बच जाऊंगी इस संकट से। मैं इस ख्याल से संतुष्ट चित्र बनाती रहती हूँ कि इतने में दरवाज़ा टूट जाता है। इतना गहरा काला साया मेरी ओर आने लगता है। डर से काले रंग से हीन चित्र पर काला रंग गिर जाता है। मैं आज तो बिल्कुल ही बेबस थी और भी अकेली। किसी को न मेरी पुकार सुनी न चीख। चित्र में थोड़ी सी खुशियाँ बची थी अभी, उन पर खून का लाल रंग गिर जाता है। लेकिन किसी की गलती नहीं थी, आखिर हर एक ही तो है। सशक्त भीड़ का हर एक इंसान खुद को अकेला बेबस ही समझता है। मैं अपने चित्र पर पड़ा काला रंग थी और लाल रंग भी। मैं खुद ही की गुनहगार, स्वयं का ही अश्रु थी। अब अपनी गलती सुधारने का निर्णय कर लिया था, तो मैं आंगन में बैठे झूठे सौंदर्य में डूबे लोगों का चीख सुनने पर हाथ पकड़ लेती हूँ, उन्हें रोकने की कोशिश करती हूँ। लेकिन वो सशक्त बेबस लोग चित्र बनाते रहते हैं। जटा में गंग वास है, ग्रीवा भुजंग लास है, विराग व्योम तक बढ़े तो ओम श्वास श्वास है। जटा में गंग वास है, ग्रीवा भुजंग लास है, विराग व्योम तक बढ़े तो ओम श्वास श्वास है। श्वास के प्रभास में दमन निनाद हास में, भक्ति व्योम तक बढ़े तो ओम श्वास श्वास है। विहास में सुहास में हृदय की एक आस में, तू आस का प्रवास है। तू आस का प्रवास है, तू ज्ञान की उजास है। तू प्राण के प्रकाश में प्रकाश का प्रभास है। विवेक व्योम तक बढ़े तो ओम श्वास श्वास है। ओम श्वास श्वास है। अपनी रचना कर्ण
सुनाती हूँ, जिसका प्रसंग बस इतना सा है कि सूर्य आराधना के पश्चात कर्ण बैठे हैं और इंद्र विप्र का वेश लेकर कवच कुंडल मांगने के लिए आते हैं। उस समय कर्ण की मनोदशा और मनोवत व्यथा क्या होती है सुनिएगा। विधि ने दिया वीरत्व भाग्य से रिक्त हस्त आया हूँ, विधि ने दिया वीरत्व भाग्य से रिक्त हस्त आया हूँ, छाह कोख की प्रासादों से पाकर खो आया हूँ। विधि ने दिया वीरत्व भाग्य से रिक्त हस्त आया हूँ, छाह कोख की प्रासादों से पाकर खो आया हूँ। एक मनुष्य है जो जग में विरोध लिए आता है, एक मनुष्य है जो जग में विरोध लिए आता है। सूर्यवंशी होकर भी सुख का सदा शोध पाता है, सूर्यवंशी होकर भी सुख का सदा शोध पाता है। सदियों से यह मही मनुष्य का भार उठाती आई है, सदियों से यह मही मनुष्य का भार उठाती आई है। कर्मवीर के पथ गुहार कर पुष्प बिछाती आई है, सदियों से यह मही मनुष्य का भार उठाती आई है। कर्मवीर के पथ बुहार कर पुष्प बिछाती आई है। किंतु कर्म का लेखा भी क्या अजब खेल करता है, किंतु कर्म का लेखा भी क्या अजब खेल करता है। इस जगती में किया किसी का इतर जन भरता है। अधिकार सदा खोकर इस जन ने अभाव ग्रह देखे हैं, अधिकार सदा खोकर इस जन ने अभाव ग्रह देखे हैं। विघ्नों की मसीले विरंची ने भाग्य पटल लेखे हैं। किंतु न दैन्य का भाव कहीं, किंतु न दैन्य का भाव कहीं, पौरुष दम भरता है। जिस जन को विश्वास स्वयं पर कब ग्लानि धरता है। व्याली भी संतति की आली होती किंचित क्षण को, व्याली भी संतति की आली होती किंचित क्षण को। मैं वंचित सा खोज रहा जग में ममत्व के प्रण को। माँ से मृत्यु दे मुझे थी, माँ से मृत्यु दे मुझे थी, निज बाहु बल से जीवित हूँ। कवच और कुंडल पाकर भी भावी से मैं प्रवंचित हूँ, कवच और कुंडल पाकर भी भावी से मैं प्रवंचित हूँ। दैन्य दृष्टि में लिए द्वार पर देवराज हैं स्वयं खड़े, दैन्य दृष्टि में लिए द्वार पर देवराज हैं स्वयं खड़े। विप्रवेश में कवच और कुंडल पाने को अटल अड़े, दैन्य दृष्टि में लिए द्वार पर देवराज हैं स्वयं खड़े। विप्रवेश में कवच और कुंडल पाने को अटल अड़े। दान धर्म के अजय पथ से डग को न डिगाऊंगा मैं, दान धर्म के अजय पथ से डग को न डिगाऊंगा मैं। सत्य जानता भली भांति अब समर हार जाऊंगा मैं। मुझे क्षमा दे यह धरित्री की मोल न चुक पाएगा, मुझे क्षमा दे यह धरित्री की मोल न चुक पाएगा। यह दिनकर का वंशज है छल से भी न झुक पाएगा, यह दिनकर का वंशज है छल से भी न झुक पाएगा। ले जाओ विप्रवर हो प्रसन्न कवच कुंडल देता हूँ। तुम भावी का यश लो अपयश लो, मैं भावी का यश लेता हूँ। यह कहकर राधे उठे अर्पण करने निज घाट। धन्य धन्य राधे गा उठे देव दनुज नर किन्नर सम्राट। धन्य धरा भारत भूकी प्रण दे प्राण पूर्ण होते हैं। देवत्व द्वार पर शीश झुकाए नर श्रेष्ठ कर्ण होते हैं, नर श्रेष्ठ कर्ण होते हैं। धन्यवाद। देखो अगर तो हजारों का काफिला निकला है, देखो अगर तो हजारों का काफिला निकला है। उसी में एक शख्स अपनी खोज में निकला है, उसी में एक शख्स अपनी खोज में निकला है। कहीं किल्लत कहीं मजबूरी तो कहीं शौक, कहीं किल्लत कहीं मजबूरी तो कहीं शौक। जीने के सलीकों का बाजार निकला है, जीने के सलीकों का बाजार निकला है। मुड़कर देखूं पीछे तो महज मेरा साया है, मुड़कर देखूं पीछे तो महज मेरा साया है। कोई बात नहीं मेरे साथ आफताब निकला है, कोई बात नहीं मेरे साथ आफताब निकला है। खुद में उलझा हूँ कल की बात को लेकर, खुद में उलझा हूँ मैं कल की बात को लेकर। और लोग समझते हैं नया किरदार निकला है, और लोग समझते हैं नया किरदार निकला है। जुनून तो बस वही अपनी कलम है, जुनून तो बस वही अपनी कलम है। बाकी सब चीज़ों का तो कारोबार निकला है,
बाकी सब चीज़ों का तो कारोबार निकला है। जो हकीकत है उसे ज़िंदगी कैसे मान लूँ, जो हकीकत है उसे ज़िंदगी कैसे मान लूँ। ख्वाबों में तो वो मेरा दिलदार निकला है, ख्वाबों में तो वो मेरा दिलदार निकला है। जिस दिन गांव से कुछ लोग शहर निकले, उस दिन से गांव खुद को छोटा समझता है। शहर की आधुनिकता के बारे में जानकर गांव भी शहर होना चाहता था। वो भागता रहा विकास के रास्तों पर, लौटता रहा हताश और निराश। वो अपना अस्तित्व मिटा देना चाहता था। गांव भी शहर होना चाहता था। शहर अपनाता नहीं है, ममता जरा भी लुटाता नहीं है। क्यों चाहते हैं लोग शहर जाना? गांव इस बात को समझना चाहता था। वो भी शहर होना चाहता था। शहर की चकाचौंध में खोकर गांव को निसराने लगे जाओ। वो अपने जुगनों को मिटा देना चाहता था। गांव भी शहर होना चाहता था। दूरियां कम करने को प्रयासरत हर बार गांव मुंह की खाता था, लेकिन वो हार नहीं मानता। गांव भी शहर होना चाहता था। वो चाहता था अपने लोगों को वापस लाना, कभी दुलार कर तो कभी बदलाव दिखाकर, पर उनका दिखावे का चश्मा उतार नहीं पाता। गांव भी शहर होना चाहता था। जब ओढ़ने लगे लोग आधुनिकता का घूंघट, हृदय शून्यता का देने लगे परिचय। वो भी अब कठोर होना चाहता है। गांव भी शहर होना चाहता है। जब बेबस महसूस करने लगा गांव, शहर ने छीन लिया उससे इतना कुछ। वो भी अब अपने दायरे से निकलना चाहता था। गांव भी शहर होना चाहता था। सब कुछ पाने की चाह में कितना कुछ खो चुके हैं लोग। गांव इस बात का एहसास दिलाना चाहता था। वो भी शहर होना चाहता था। जैसे शिशु को पालती है कोई स्त्री अपनी ममता से, वैसे ही गांव पालता है लोगों को प्रकृति से। लेकिन वो अब इस प्रकृति को मिटाना चाहता था। गांव भी शहर होना चाहता था। टूटे परिवारों की दरकार थी। कोई अपना परिवार से दूर ना हो, ऐसी पुकार थी। गांव हर दूरी पार करना चाहता था। वो भी शहर होना चाहता था। नमस्कार, मैं सिद्धार्थ वाजपेयी। मेरी एक कविता उपरति। मेरे बच्चों, कहाँ ले जाऊंगा अपने छोटे बड़े झूठ, बांध दूंगा उन्हें यहीं घर की चंपा की सबसे छोटी डाल पर। फिर निकालूंगा जेबें उलटकर कुछ मटमैली पुड़ियाँ, शब्दों की, भावनाओं की, शर्मिंदा रहा जिन पर आजीवन। बिना खोले डाल दूंगा उनको नतमस्तक पास के शिवलिंग से कुछ दूर, जहाँ बहता है पानी उनकी जलहरी का। फिर जाऊंगा तीर्थ पर धोने अपने दोनों हाथ उस पागल झरने में जो बहता है बद्रीनाथ के पथरीले रास्ते पर। कुछ किया और कुछ अन किया, सब बह जाएगा शायद वहीं हिमालय की तलहटी में। फिर खोज लूँगा एक ऐसी जगह जहाँ थोड़ी दूब हो, पास में हो एक घना अलसाया नींद। तब डाल दूँगा अपना रिक्त मन और निष्प्राण देह वहाँ पर। रख लूँगा आखिर तक अपने साथ थोड़ा स्नेह जो मुझे मिला, थोड़ा प्यार जो मैंने दिया। मेरे बच्चों, बस थोड़ी देर में उग जाएंगे घास के फूल वहीं पास में जहाँ गिर जाऊँगा मैं। कविता सूटकेस। प्लेटफॉर्म की भीड़ में एक सूटकेस पड़ा है, जैसे समय ने किसी यात्री की स्मृतियों को अचानक वहीं रोक दिया। उस पर जमी धूप
सामान नहीं बल्कि प्रतीक्षा का प्रतीक है। उसकी टूटी जिद मानो किसी हृदय की दरार है जिसमें अनगिनत अधूरे सपने छिपे हुए हैं। मैं सोचता हूँ उस सूटकेस में क्या होगा। शायद किसी माँ का आंचल, किसी पिता की पुरानी डायरी या किसी प्रेम पत्र का अधूरा कागज जो अब कभी अपनी मंजिल तक नहीं पहुंचा। मेरी गाड़ी जा चुकी है, लोग अपने सफर पर निकल चुके हैं, पर वह सूटकेस वही है, जैसे किसी अधूरी कहानी का अंतिम मोड़। स्टेशन की सीटी, लोगों की हड़बड़ी, चाय वालों की आवाज, पर सब उसके चारों ओर घूम रहे हैं। वह चुपचाप अपनी निशब्दता में डूबा है। वो किसी खोए हुए यात्री का नाम पुकारता नहीं, पर उसकी खामोशी हर आने जाने वाले से पूछती है, क्या तुम्हारे भीतर भी कोई सामान छूट नहीं गया? कोई स्मृति, कोई रिश्ता या कोई वादा? कभी लगता है वो सूटकेस मनुष्य का हृदय है जो यात्राएं करता है, पर किसी मोड़ पर स्वयं को खो देता है। कभी लगता है वो सूटकेस स्मृतियों का घर है जिसकी चाबी अब किसी और के जेब में अटकी रह गई है। वहां खड़ा हुआ अकेला सूटकेस मानो कहता है, हर सफर पूरा नहीं हुआ, इस रास्ते बीच में छूट जाते हैं, कुछ यात्री लौट कर नहीं। और तब मुझे लगता है कि यह केवल स्टेशन का दृश्य नहीं, यह जीवन का प्रतीक है। हम सब यात्री हैं, और कहीं ना कहीं हम भी को अपना कोई सूटकेस छोड़ जाते हैं। कभी यादों का, कभी प्रेम का, कभी उम्मीदों का। समय की रेलगाड़ी हम सबको आगे ले जाती है, पर प्लेटफॉर्म पर पड़ा हुआ सूटकेस हमेशा हमें याद दिलाता है कि अधूरे पर निकले पहली कविता। फूल नहीं मिलते पथ पर, बाधाएं ही मिलती हैं। बाधाएं ही मिलती हैं, फूल नहीं मिलते पथ पर। कोई योद्धा हुआ नहीं, समर में बैठे बैठे रथ पर। सबको लड़ना पड़ता है, मन को बदलना पड़ता है। हुआ भयभीत अर्जुन भी था रण पर, फिर भी लड़ा उसने अंतर मन में प्रण कर। उठा शस्त्र और तू भी युद्ध कर। उठा शस्त्र और तू भी युद्ध कर। मन को जागृत कर, प्रबुद्ध कर। ये समर भूमि ये अंबर ये भूतल तेरा है। ये समर भूमि ये अंबर ये भूतल तेरा है। 2 दिवस का अथक परिश्रम, आने वाला कल तेरा है। ये अग्नि वायु मिट्टी जल तेरा है। इन सबको राख करे वो भुजबल तेरा है। कब तक मुस्काएगा बंधा नेह पाश में? कब तक मुस्काएगा बंधा नेह पाश में? कर वो जो राम ने किया वनवास में। कर वो जो राम ने किया वनवास में। तेरे ही एक पूर्वज ने 3 कदम में जग नापा था। तेरे ही एक पूर्वज ने 3 कदम में जग नापा था। 1 कदम में धरती नापी, 1 कदम में अंबर नापा था। कर याद उन ईरानी यूनानी को, कर याद उन ईरानी यूनानी को। पोरस के जवाब झेलम के पानी को। तू बिंबसार अजात शत्रु का शौर्य देख। युद्ध बुद्ध कौशल देखना है तो चंद्रगुप्त मौर्य देख। तू शंकर का क्रोध देख, परशुराम का प्रतिशोध देख। देख हिमालय विंध्य देख, गंगा यमुना सिंध देख। तू गार्गी कात्यायनी सीता देख। तू गार्गी कात्यायनी सीता देख। शिव को गरल पीता देख। तू गार्गी कात्यायनी सीता देख। शिव को गरल पीता देख। तू देख शौर्यवान भारत देख। लहू की बुनियाद पर बनी इमारत देख। तू भारत का ज्ञान विज्ञान देख। तू भारत का ज्ञान विज्ञान देख। दधीच कर्ण का महादान देख। तू देख एकता साथ देख। तू तानसेन की राग देख। तू अशोक देख, पृथ्वीराज चौहान देख। देख देख मेरी आंखों से भारत महान देख। भारत महान देख। बहुत बहुत धन्यवाद।